सो आज करेंगे हम गिव अवे। जी हाँ दोस्तों, वैसे तो हम अपने सब्सक्राइबर को कुछ ना कुछ गिफ्ट में देते रहते हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना आज कुछ बड़ा गिफ्ट में दिया जाए दोस्तों। तो मैंने सोचा क्यों ना बजीज के 5 पेयर एक किसी लक्की सब्सक्राइबर को गिफ्ट करे जाएं। तो मैंने प्लान कर लिया दोस्तों, उसके लिए ये वीडियो मैं यहाँ पर अपलोड कर रहा हूँ और इसके लिए मात्र 3 शर्तें दोस्तों, जिससे कि आप ये गिव अवे जीत सकते हैं। सबसे पहला आपको ये करना है कि आपको हमारे चैनल को यहाँ पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लेना है, और अगर सब्सक्राइब आपने पहले से कर रखा है तो इस वीडियो को एक लाइक करना है और इस वीडियो के नीचे एक बहुत अच्छा सा कमेंट करना है कि आपको हमारे चैनल के बारे में क्या अच्छा लगता है दोस्तों। तो जो लक्की सब्सक्राइबर के कमेंट पर एक भी लाइक नहीं होगा 24 घंटे के अंदर, उस लक्की सब्सक्राइबर को दोस्तों 5 पेयर मैं यहाँ से बजीज के गिफ्ट करूँगा, और वो 5 पेयर जो आप चॉइस करके बोलोगे वही 5 पेयर मैं आपको यहाँ से गिफ्ट करके दूंगा। चाहे आप इंडिया के किसी भी सिटी में रह रहे हो, आपको 5 पेयर वहाँ तक पहुँच जाएंगे। तो जल्दी से जल्दी गिव अवे में पार्टिसिपेट करें। थैंक यू सो मच।